नमस्कार संजीव भैया। नमस्कार। ये बच्चियाँ दिखा रहे हो अभी सुपरस्टार बच्ची है भैया, सारे जानवर सुपरस्टार होने वाले हैं। जी भैया बोलिए। 2 दांतों में है। 2 दांत। बिल्कुल डबास्को सीमन का है भाई। जी जी जी। एक फर्स्ट सेकंड की भैया। बच्ची है 2 दांत में। दबास्को दी। ऑर्डर क्वालिटी आगे देख भैया सकते हो। प्रेग्नेंट है, ये मैग्नम सीमन लगा हुआ है। ये देखिए ऑर्डर क्वालिटी चेक कर सकते हैं। देखिए भैया, बहुत ये शानदार। देखिए बहुत ज़बरदस्त भैया। बस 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 बस, ये देखिए अभी बच्ची के भैया कम से कम 20-25 दिन पड़े हुए हैं, मतलब अभी आपने जब भाई तैयार हाइट होगी। भी देख सकते हो बच्ची जी की हाइट कितनी है। जी बहुत ज़बरदस्त है भैया, ऑर्डर क्वालिटी, लेग्स बहुत अच्छा हर बहुत तरह अच्छा। से और अभी तो ऑर्डर बनाएगी भैया। बिल्कुल।